अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़ज़ व्यूअर, हकीम मोहम्मद सरवर आप लोगों की खिदमत में हाज़िर है आज की एक बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो जिसका टॉपिक है दिमागी कमज़ोरी और कीड़े का नुस्खा। मुअज़्ज़ज़ व्यूअर, कीड़ा एक बहुत ही मूज़ी मर्ज़ है जो बहुत देर तक रहता है। इसका आज आपको हल बताने जा रहा हूँ, यह आप इंशाअल्लाह इस्तेमाल करेंगे बनाकर तो बहुत ही फ़ायदा होगा इंशाअल्लाह अल्लाह के फज़ल व करम से। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मुअज़्ज़ज़ व्यूअर, मैं अगर रमज़ान सीरीज़ में एक सीरीज़ स्टार्ट करने जा रहा हूँ जिसमें हर रोज़ वीडियो अपलोड किया करूँगा, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले आपको चीज़ें दिखा रहा हूँ, फिर आपको इसकी मिक़दार बताऊँगा, फिर इसको खाने का तरीका और बनाने का तरीका भी साथ साथ में ही बता दूँगा। पहले हमने ली है जी खसखस, फिर हमने ली है सौंफ, फिर हमने लिए हैं बादाम, फिर हमने लिए हैं जी 4 मगज़, ले लिए हैं जी। फिर हमने लिया है एक तसदूस, ये है जी एक तसदूस के फूल, इसके दूस के नाम से ही जाना जाता है। पंसारी की शॉप से मिल जाएगा आसानी से। और हमने लिए हैं भुने हुए चने, ये हैं जी भुने हुए चने। अब इनकी मक़दार की बात कर लेंगे और तरकीब इस्तेमाल और तरकीब तैयारी इसकी जो है वो बात कर लेते हैं। तमाम चीज़ों को पीस कर सफ़ूफ बना लेना है। खसखस को अच्छी तरह से धोकर खुश्क करके साफ़ करके जो है वो इसको पीस लें। इस्तेमाल की बात करेंगे, सुबह नहार मुँह 1 चम्मच दूध के बगैर लेना है आपने, सुबह 1 चम्मच दूध के बगैर, और रात को 1 चम्मच दूध के साथ लेना है आपने। फ़ायदे भी डिस्कस करेंगे कि क्या क्या फ़ायदे करते हैं ये नुस्खा जो है वो क्या क्या फ़ायदे करेगा। आप इसको जो है वो 1 माह तक लगातार इस्तेमाल करें तो इंशाअल्लाह अल्लाह के फज़ल व करम से कीड़े का जो मर्ज़ है ना वो बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगा। इस चीज़ की अल्लाह के फज़ल व करम से गारंटी दे रहा हूँ मैं आपको कि ऐसे ही चीज़ें साफ़ सुथरी ले लें, सफ़ूफ बनाएं। सुबह 1 चम्मच दूध के बगैर लेना है आपने, यानी पानी के साथ, और रात को 1 चम्मच जो है वो दूध के साथ लेना है आपने। अच्छा जी, मक़दार नोट करें, मक़दार लिख लें। खसखस लेनी है 125 ग्राम, ये मैं पूरे 1 माह की बता रहा हूँ आपको, इतनी ही ले लें तो 1 माह आपका गुज़र जाएगा। सौंफ लेनी है 125 ग्राम, मगज़ बादाम जो है वो हमने लिए हैं 125 ग्राम। ये चीज़ें लिख लिया करें, नोट कर लिया करें अपने पास। चारों मगज़ हमने लिए हैं 125 ग्राम, 125 ग्राम ये भी लेने हैं, चारों मगज़ जो मिक्स होते हैं। एक तसदूस हमने लिया है 100 ग्राम, ये हमने लेना है। बाकी चीज़ें हम 125 ग्राम लिए हैं तो ये हमने लेना है 100 ग्राम। तो भुने हुए चने जो हमने लेने हैं वो लेने हैं 500 ग्राम, यानी आधा किलो। लेकिन जी मक़दार की बात होगी, अब इसकी बात करते हैं फ़ायदे की। फ़ायदा क्या क्या करेगा? दिमागी कमज़ोरी को दूर करेगा, नज़र की कमज़ोरी को ठीक करेगा, सर का दर्द जिनको रहता है वो ठीक करेगा। कीड़े के लिए नहायत मुफीद चीज़ है, दिमाग को ताकत देता है, नज़र की वजह से सर का दर्द भी ख़त्म हो जाता है। वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो